देखिए दोस्तों, यहाँ पे पूरा बारिश हो रहा है और बारिश की वजह से बहुत सारा काम हमारा रुका हुआ पड़ा हुआ है। देखिए यहाँ पे इस गाड़ी को आधा खोल के हमने रख दिए है और देखिए यहाँ पे इस गाड़ी का भी काम नहीं हो पा रहा है क्योंकि स्पेयर लाने के लिए जाना है और बारिश की वजह से नहीं जा पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे स्टाफ लोग सब बैठ के यहाँ पे अड्डा मार रहे हैं। और देखिए बस अब क्या करें, मतलब बहुत दिक्कत हो रही है, बहुत सारा काम है यहाँ पे। यहाँ पे देखिए गाड़ियाँ बहुत लगी हुई है काम करने के लिए, लेकिन इस बारिश की वजह से हम कहीं नहीं जा पा रहे। ठंड की मौसम में अगर बारिश में भीग गई है तो ये आपको सर्दी जुकाम भी हो सकती है, इसीलिए हम नहीं जाते हैं दोस्तों। क्या करें, अभी टेंशन में कस्टमर से एडवांस भी ले लिए।